इनके द्वारा जो यहाँ पर व्याख्यान किया गया, एक मेन बात आई शिक्षा, और वो भी तार्किक शिक्षा, यानी हमें क्वेश्चन करने की आदत होनी चाहिए। और शिक्षित बताया गया, सर के माध्यम से बताया गया, शिक्षा का मतलब ये नहीं कि भाई हम डिग्री ले लें। शिक्षा का मतलब ये कि हम अपने आप को कैसे आगे बढ़ा सकते हैं, कैसे आडंबर से हम अपने आप को दूर कर सकते हैं। सर का बहुत बहुत धन्यवाद। उसके बाद मैं इस अवसर पर बुलाना चाहता हूं नसीब सिंह बौद्ध जी को, जो जिला कैथल से आए हैं। इस गोष्ठी में आपका स्वागत है, श्री नसीब सिंह जी। सुभाष जी का बहुत बहुत धन्यवाद। और नहीं, वो तो देनी होगी ना सर, सभी सर आज आदर सम्मान के योग आज की राष्ट्रपिता ज्योतिराव फुले संगोष्ठी के संयोजक आर फुलिया जी और रणजीत फुलिया जी यहाँ पर पहुँचे। स्टेज पर सभी सम्मानित अतिथिगण व सामने बैठे सभी श्रोतागण, मेरी तरफ से सभी को जय भीम, नमो बुद्धाय। एक साथ सभी संत महापुरुषों को नमस्कार करते हुए, आज का ऐतिहासिक दिन दुनिया की क्रांति में बहुत बड़ा दिन है। आज राष्ट्रपिता ज्योतिराव फुले की जयंती है। भारत में नहीं, पूरी दुनिया के अंदर मनाई जाती है। साथियों, हमारे मुख्य अतिथि आए, ज़्यादा हमने उनको सुनना है। हमारे जो वक्तागण हैं, मैं तो थोड़ा समय लेकर अपनी बात को पूरी करूंगा। साथियों, राष्ट्रपिता ज्योतिराव फुले ने जब ये बीड़ा उठाया, शिक्षा के क्षेत्र में क्रांति की, दुनिया की सबसे बड़ी क्रांति मानी जाती है। राष्ट्रपिता ज्योतिराव फुले ने शिक्षा के साथ साथ वो पुरातत्व वैज्ञानिक भी थे। उन्होंने सबसे पहले शिवाजी महाराज की जो प्रतिमा थी, किसी कारणवश वो ऐसी परिस्थिति में वो पहाड़ के अंदर नीचे दब गई थी। उन्होंने राष्ट्रपिता ज्योतिराव फुले ने शिवाजी महाराज की समाधि को खोजने का सबसे पहले कार्य किया और अंग्रेज़ लोगों ने उनका सहयोग दिया और यहाँ पुरातत्व विभाग की भी स्थापना हुई। और दूसरी बात, सबसे बड़ी बात, कि वो बाबा साहब डॉक्टर अम्बेडकर के पहले गुरु थे। राष्ट्रपिता ज्योतिराव फुले बाबा साहब डॉक्टर अम्बेडकर के पहले गुरु थे और कबीर साहब उनके दूसरे गुरु थे और तीसरे गुरु उनके तथागत बुद्ध थे। ऐसी महान हस्ती का आज जीवन पूरा बलिदान कर दिया। ऐसे महान हस्ती पूरी दुनिया में बिरले मिलते हैं। उनको कोई संतान नहीं थी। कितने समर्पण सम्मान की बात है। कुछ लोगों ने कहा, ज्योतिराव फुले तेरे कोई संतान नहीं है, आप करो, आप दूसरा विवाह करा लो ताकि आप संतान हो जाए। लेकिन राष्ट्रपिता ज्योतिराव फुले ने लोगों को जवाब दिया कि नहीं, हो सकता है मेरे अंदर शारीरिक कमी हो, अगर मेरी पत्नी दूसरी शादी कराए मुझे कैसा फील होगा, कैसा महसूस होगा। उसने अपने समाज के लिए त्याग और बलिदान दिया, दूसरी शादी नहीं कराई। लेकिन उन्होंने एक विधवा ब्राह्मणी के घर, जो विधवा थी उसके घर जो लड़का पैदा हुआ, यशवंत राव उसके घर में ही पैदा हुआ, राष्ट्रपिता ज्योतिराव फुले की घर में पैदा हुआ, उसको अपना पुत्र मान करके उसको डॉक्टर बनाया यशवंत राव को। तो इतने महान त्यागी महापुरुष, और आगे चलकर बाबा साहब डॉक्टर अम्बेडकर ने पूरे जीवन उनकी राह पर चलकर देश का संविधान लिखा। ज़्यादा बात ना करते हुए हमने अपने
जो हमारे महान वक्ता गण आए हैं उनको सुनना है। जय भीम, नमो बुद्धाय।